डाल सकता हूँ भाई? हाँ जो मर्जी करना है करो। हम कौन सा लड़की, कौन सा पेज है? मेरे नाम मतलब से ही है, रेबल खलीफा के नाम से ही है। यार माइक ऑफ करने लगा हूँ, असल में घर वाले पास होते हैं तो वो बेइज्जती करते हैं माइक ऑन हो तो। कोई बात नहीं है, एक ही बात है, सबके करते हैं बाबू। सबका सबका हक Not है। a problem. इट्स ओके। बस जब कोई टिपिकल पोजीशन हो ना तो उस पर ऑन कर लेना, जैसे कोई ऐसी पोजीशन आ जाए जहाँ ज़रूरत पड़ जाए ज़्यादा। Not a problem. बस करीब करीब होकर लूट लो भाई, जल्दी। खोल भाई, गेट तो खोल दे यार। चलो यार, मुझे एक अच्छी सी गन मिल गई है, जिसको कहते हैं S12। Excellent work. उस जलील आदमी के पास S12 ही थी। आप मतलब असल के किस भाई हो मेरी तरफ? तो के जवाब नहीं हो मेरी तरफ। भाई किसी को रेड ब्लू मिले तो बताना। I got supplies. ओके, कमिंग। रेड ब्लू वाली बोलना, सॉरी 9 की। ये तो रिपीटर की बुलेट तुम बता रहे हो तो है मेरे पास। भाई I got supplies. देख के मूवमेंट करना। ओहो, मिली। उठा। Enemy down. Enemy down. भाइयों बस चिकन करना है, बता मुझे कौन है। कौन है भाई? बस गाड़ी है ऊपर। हाँ देखा है मैंने उसको, उसी को देख रहा था काफ़ी देर से। लोकेशन पहुंच की है, चलना रश। ओल्ड बेसन देख के जाना, वहाँ सारी कैंपिंग हुई होती है। मेरे पे गाड़ी आ गई है। गाड़ी टोटल डैमेज है।
अच्छे शॉट्स दिए इसने। गंदा आगे फिनिश करके पीछे। Watch out! तुम तीनों ने दरिया भी करो, वो पानी क्रॉस कर लिया। आ रहा हूँ, मैं भी आ रहा हूँ। देखो नंबर 4 वो है। Enemy! Enemy आ रहा हूँ, down! बहुत वाइफ आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ। यहाँ मुझे कोई ऑटो गन नहीं मिली, मैं बाइजोन से खेल रहा हूँ। एक X12 है मेरे पास, एक बाइजोन है। Excellent work! अभी ये दे रहा हूँ, बैकअप दे रहा हूँ, कोई मसले की बात नहीं है। रिवाइव करो तो बंदे को। Excellent work! ये लाल वाले घर में थोड़ा होल्ड करो, ऊपर आके। Enemy! Enemy down! इसके पास कुछ खास नहीं है भाई। रेड एमो, रेड एमो, रेड एमो, रेड एमो। या थोड़ा हमें होल्ड करना पड़ेगा देखने के लिए कि कहाँ पे ये शॉट हो रहा है सर्किल। Enemies ahead! Let's go! I'm out. Need ammo. एमो की नीड तो मुझे भी है। अब S12 का इतना एमो। Excellent work. हाँ निकलो, इस रिंग तो बन चुका है। हमें सिंग डेल्टा जाना चाहिए। Let's go. और सेंटर से चलना, ना पानी की तरफ से मत जाना, ना उस तरफ से जाना। Enemies ahead. लेफ्ट के ब्लू ब्लू घरों में जो है ना बंदे कैंप किए हैं। Enemies ahead. Watch out. Watch out. Watch out. Let's go. I'll cover you. On my way. Marked a location. Going in. Attack the mark. On my way. Enemy down. किसी को हेल्प चाहिए तो बता देना भाई। Enemy down. Let's go. 3 बंदे डाउन हुए हैं, मतलब आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ गया मैं। थर्ड पार्टी अगर करते हैं यहाँ पे बताऊंगा। हाँ मैं भी आ गया। आशिम मान गया तुझे। Enemy down. मेरे पास एमओ ही खत्म हो गया यार। Enemy down. Help. Excellent work. All dead. यार मेरे पास तो एमओ ही नहीं है अब। खजाना ही खजाना है तो आके मतलब सही गेम हुआ है। हाँ मुझे भी उसी की एमओ चाहिए। कौन सी है ये? रेड वाली नहीं थी? मिल गई भाई, मिल गई। राउंड सा वहाँ पे एस्ट्रल केक में पड़ी हुई है। मैं डीपी उठा लूँ। 7 की एमओ कितनी है इसके पास? यार गन चेंज करनी पड़ेगी, सोच रहा हूँ 16 की। ऊपर है, ऊपर ऊपर ऊपर।
देखो बंदे ना आ जाती देर में हमारे पास। अबे ऑटो पिक का ऑप्शन का बंद हो गया क्या? आप लोग कहाँ गए भाई? चलो ठीक जगह पर हो। Excellent work. चलो भाई अपनी जगह पर वापस आ जाओ। बड़ी ज़बरदस्त जगह जोन बना है, मज़ा आ गया। 7 बंदे बाकी हैं। अब कैम्प करने का टाइम है भाई, वरना बिला वजह चिकन चला जाएगा अपने हाथ से। आओ मुन्ना बाहर तो आओ। Enemy. Enemy. Watch out. Marked a location. Marked a location. ये ऊपर आ रहे हैं बंदे, ऊपर से मारेंगे। हाँ ऊपर गए ब्लू मकान के ऊपर। Enemy. स्नैपर किसका? हमारे बंदे के पास है। Enemy down. एक बंदा मेरे साथ है, ब्लू मकान पे रश कर रहा हूँ मैं। Watch out. Enemy. Enemy down. Excellent work. Help. किसको हेल्प चाहिए? नंबर आ रहा हूँ मैं, आ रहा हूँ। किधर हो? नंबर 3 को चाहिए ना यार। नंबर 3 को रिवाइव करना है। नंबर 3 को रिवाइव करो, मैं कवर दे रहा हूँ। नंबर 3 स्मोक में जाओ। Excellent work. सब ब्लू मकान में होल्ड करो 2 मिनट के लिए। Excellent work. एक बंदा मेरे साथ आ जाओ। Let's go. आ जाओ आ जाओ, सर्किल के अंदर आ जाओ। ये जो है छोटा सा शैक बना हुआ है ना, इसमें आ जाओ। Excellent work. इस पत्थर की थोड़ी सी वो ले लो सहारा, इसे कवर बनाते हैं। Watch out. आ जाओ अटैक करो इनपे। Enemy. आ रहा हूँ। नंबर 3 होल्ड करो, नंबर 3 होल्ड करो, नंबर 3 होल्ड करो। Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy down. गुड यार गुड। डैमेज ज़्यादा हो गया। आपने देखा भाइयों के साथ रहने से कितना बड़ा एडवांटेज होता है। एक दूसरे को रिवाइव भी कर जाते हैं और एक दूसरे को जो है ना कवर भी दे देते हैं। इससे कहते हैं टीम वर्क। ग्रेट टीम वर्क यार। आप लोग सारे मुझे हटा